हेलो, ये इसको भूख लगी हो रही है इसको। मोमोज आया यार। हेलो। अब और खाता है बर्फ नहीं खाता है, बर्फ नहीं खाता। खा खुद को। वो एक बार क्लिक करोगे ना इसमें बोल तो जो अभी अभी डिग्री टेम्परेचर है ना वो दिखाएगा। ये पूरा साफ का टेम्परेचर दिखा रहा है, वहाँ का टेम्परेचर दिखा रहा है। उस कल नेट नहीं चल रहा तो वो भी नहीं हो पाया था। यहाँ तो माइनस में हो रही है। वहाँ चार्ज होने से मेरा चार्ज कितना गर्मी लग रहा है नहीं। अच्छा कल निकले तो यहाँ बहुत ज्यादा होता है। आज जा तो मेरे को खाना लगेगा कैसे अलग लग रहा है पहले से, पहले वाली गाड़ी से। अरे ये हल्की सी वो चढ़ाई में थोड़ा सा फिसल ढलान में तो फिर नीचे ही उतरना रहता है, ब्रिज पर भी करो। पिछली बार आया तो खाली बीच में एक लेक की तरफ थी और दोनों तरफ खाली था, तो पूरा पानी है। खेलोगे पानी में? नहीं।
अभी हमें बहुत खतरनाक रोड पे आप देख सकते हैं, ये देखो लोग रुक के यहाँ सेल्फियाँ ले रहे हैं। सेल्फियाँ पानी टप टप टपक रहा है और पानी गिरने से ये देखिए यहाँ से दूर से लिया है। पहाड़ों के बीच में जाते हुए, पहाड़ों में पीछे की तरफ बीचों बीच में और देख और मुड़े और उधर मुड़े। हेलो हेलो गाइस, मेरा नाम है और हम लोग घर जा रहे हैं स्वाई पॉइंट और ये इतना बड़ा गुफा है। तो हम अभी भी आए हैं, ये मम्मी की फोटो खिंचाई है। और ये यहाँ से इस गुफा से हम लोग आए थे और हम लोग इस तरफ से हमें जाने पड़ेगा। एक गाड़ी और ये यहाँ से इस गुफा से हम लोग आए थे और हम लोग इस तरफ से हमें जाने पड़ेगा। एक गाड़ी वाड़ी जस्ट आए, हमें गिर न जाए, चोट न लग जाए, साइड कर दे। वो देखिए इस गुफा से हम लोग आए। हेलो करो।